सो हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग वीडियो। और आज पता है अच्छा कोई खास बात क्या है। आज हमारे छत पे या फिर हमारे आसपास के एरिया में ना बहुत ज़्यादा बंदर आ चुका है। ठीक है, तो हम लोग छत पे जाकर उसका पूरा व्यू वो रिकॉर्ड करते हैं, उसके बाद उसको अपलोड करते हैं। ठीक है, तो आप लोग बने रहे वीडियो में और जो भी आगे अपलोड हो उसको सबसे पहले